दोस्तों इन्फिनिक्स अपनी स्मार्ट सीरीज में एक और सस्ते बजट रेंज में स्मार्टफोन को लॉन्च कर दी है जिसका नाम है इन्फिनिक्स स्मार्ट 8। ये 8 GB रैम 64 GB के इंटरनल स्टोरेज के साथ मिल रहा है मात्र 7,500 रुपए में, जिसमें आपको मिलेगा 50 मेगापिक्सल का कैमरा। मैजिक रिंग भी आपको इसमें मिल जाती है। ये देखिए दोस्तों, ये है स्मार्टफोन और जैसे ही मैं इसे चार्जर से कनेक्ट करता हूँ ये पंच होल फैल के आईफोन वाली फीलिंग आपको दिलाएगी दोस्तों। यही नहीं दोस्तों, इसका बैक पैनल एक बार दिखाते हैं आपको। तो क्या कमाल की फिनिशिंग इसके बैक पैनल में मिलती है दोस्तों। काफी कलरफुल इसका बैक